यूपीएससी 2024 का क्वेश्चन। द ऑर्गेनिज्म सिकाडा, फ्रॉग हॉपर, पॉन्ड स्कैटर आर बर्ड्स, फिश, इंसेक्ट्स, रेप्टाइल्स। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दैट इज इंसेक्ट। ये द हिंदू न्यूज़पेपर में भी आया था। जो सिकाडा है वो अपनी साउंड फॉर्मिंग एबिलिटी के लिए फेमस है। देन जो फ्रॉग हॉपर है वो जंपिंग एबिलिटी के लिए फेमस है। एंड देन जो पॉन्ड स्केटर ये एबिलिटी टू वॉक ऑन द वाटर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। ऑल द वेरी बेस्ट।